गाइस, क्या आप भी मेरी तरह डॉग लवर है? अगर हाँ, तो मैं आपके साथ एक इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ। गाइस, कोलंबिया में एक कैफ़े के बाहर हमेशा एक कुत्ता बैठा रहता था। वो लोगों को कैफ़े से कुकीज़ खाता हुआ हमेशा देखा करता था। तो उस डॉग को लगा कि कोई भी हरी पत्ती अगर वो कैफ़े में जमा करता है तो उसको कुकी फ्री में मिलेगी। तो उस डॉग ने पेड़ से हरी पत्ती तोड़कर उस कैफ़े के काउंटर में दी। गाइस, उस डॉग की ऐसी चतुराई देखकर कैफे का मालिक बहुत खुश हुआ और उसने उस डॉग को फ्री में कई सारी कुकीज दे दी। गाइस, आप लोगों को उस डॉग की ये चतुराई कैसी लगी मुझे चैट सेक्शन में बताना मत भूलना।